अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सैयदा फ़ातिमतुज़ ज़हरा ट्रस्ट। ये हमारे भाई हैं असगर ख़ान और इनके घर की हालत बहुत खस्ता हाल है। अगर आप इस मद में इनके साथ ताउन फरमाएँ तो ये अपने पाँव पे खड़े हो सकेंगे। सर, सबसे पहले हम आपकी शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने हमारी गुर्बत को देखते हुए हमारे घर पर तशरीफ़ लाया। अगर आप सैयदा फ़ातिमतुज़ ज़हरा ट्रस्ट सिलाई मशीन की मद में इनके साथ ताउन फरमा दें तो ये गरीब घर हैं, अपने पाँव पे खड़े हो सकेंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।